गाइस खुशी 30 शॉट 30 शॉट में खुशी मिलेगी। अब देख सकते हो आप लोग। बस आग कहाँ लगानी है? उसी में रहने दे अंदर। क्यों? अच्छा ठीक है, बाहर रहने। ये तो लग रहा है बैटरी की तरह है। यहाँ रखो ऊपर। यहाँ ना है, गिरेगा तो वहीं सही है बीच छत पे। तो यहाँ ठीक है। हाँ चलो लगाओ लगाओ जल्दी। वहाँ से लाओ। ये तो चुप नहीं करो। बेटू देखना। अरे उधर उधर उधर। बेटू बेटू वो वाला पापा, ये लो। बेटू बेटू पीछे। बेटू वो बेटू देखो। बेटू वो ओ बेटू आ जाओ। बेटू आ जाओ पापा ही पास। ओए हटो हटो। और बाल भी रखना वहाँ पे। सब बर्बाद।